अपना सामान आपने मेरे पे ये सामान आप ही चुकी आंदे हो और बस किन्ने हैं हुकूमत नहीं पहुंची ਤੁਹਾਡੇ तक हुकूमत कित्थों आना नाज़रीन ये मेरा कैमरामैन आपको दिखा रहा है ये पूरी कॉलोनी है जो इस वक्त डूबी हुई है और वो लोग वो देखें जी वो सामान जो है वो उठा के ला रहे हैं और ये वो इलाका है जिसमें अभी पानी जो है वो चढ़ना शुरू हो चुका है लोग ये सामान निकाल रहे हैं वो देखें वो कैमरामैन दिखाए जी वो देखें जी कितनी बड़ी जो है वो बिस्तरों की एक गंढ है जो बंदा जो है वो उठा के ला रहा है और ये मुश्किलात हैं लोगों को ये आदमी जो है वो गिर भी गया है हुकूमत का कोई आदमी यहाँ पर नहीं है रेस्क्यू 112 की टीमें यहाँ पर नहीं है लोग अपनी मदद आपके तहत ये सारे जो है वो काम कर रहे हैं